A very warm welcome, dear shining stars, to your social studies class. This is your mentor, Aprajita, with your class 4th social studies book, Jelly Bean Journeys in Social Studies. And this is by Brain Root series. So, today we are going to start chapter number 7. That is Water Resources of India. Aaj hum padhenge India ke water resources ke bare mein. So let's start the chapter, children. And before we start, let's read sum and substance. Means, jo topics hum is chapter mein padhne wale hain, wo kya hai? Water, sources of water. Water ke bare mein aur uske sources ke bare mein. Sources of irrigation in India. Wells and tube wells, canals, tanks, dams. Ye sab sources of irrigation hai. Multipurpose projects and conservation of water. Now retrieve means find out why dams are built and how they are very helpful to us. Dams kyun banaye jaate hain aur ye hamare liye itne helpful kaise hote hain, kyun hote hain. Okay, so this you have to find out and I hope you all remember ki hum dams kyun banate hain. Dams बनाए जाते हैं वाटर के फ्लो को रोकने के लिए. जब बहुत ज़्यादा वाटर हो जाता है, वाटर लेवल बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है, उसको कंट्रोल करने के लिए, प्लस वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट होती है. सो बाय फॉर दिस द डैम्स आर बीन बिल्ट. नाउ लेट्स रीड अबाउट वाटर. वाटर इज एन इम्पॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स. ह्यूमन बींग्स, प्लांट्स एंड एनिमल्स नीड वाटर टू लिव. सभी को पानी चाहिए है, चाहिए होता है जीने के लिए. एंड ह्यूमन बींग्स हो या प्लांट्स हो या एनिमल्स हो, वी ऑल नीड वाटर टू लिव. अबाउट 3/4 ऑफ सर्फेस ऑफ अर्थ इज कवर्ड विद वाटर. इट इज ऑल्सो नोन एज द ब्लू प्लैनेट बिकॉज द वाटर मेक्स इट लुक ब्लू फ्रॉम स्पेस. स्पेस से अगर अर्थ को देखा जाए तो ये ब्लू कलर का दिखता है. क्यों? क्योंकि इसमें वाटर है. This planet has water in it. However, only 3% of this is fresh water that can be used by humans. लेकिन इतना पानी होते हुए भी 3% water जो है वो fresh water है हमारे use के लिए, पीने के लिए. The rest 97% is salty and not fit for use. और बाकी जो 97% water है वो खारा पानी है, जैसे salty water बोलते हैं, और वो हमारे use के लिए नहीं है. Therefore, the amount of fresh water is scarce and must be used wisely. और इसलिए ये water जो है बहुत ध्यान से इसका use करना चाहिए, क्योंकि इसको waste नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत कम मात्रा में available है हमारे use के लिए. See, this is river, this is waterfall. Sources of water. क्या क्या है sources water के? Rain water is the main source of fresh water on the earth. अर्थ पे अगर फ्रेश वाटर का कोई सोर्स है वो है रेन वाटर. हाउएवर इट्स डिस्ट्रीब्यूशन इज नॉट यूनिफॉर्म थ्रू आउट द कंट्री. पूरे कंट्री में इसका एक जैसा रेनफॉल तो नहीं होती है, तो रेन वाटर एक जैसा नहीं मिलता है हर जगह. सम प्लेसेस रिसीव अ लॉट ऑफ रेनफॉल वेयर एज अदर्स रिसीव लिटिल. बहुत जगहों पे तो बहुत ज़्यादा रेनफॉल होती है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है, और किसी किसी जगह पे बहुत कम बारिश होती है. Based on their sources, water bodies can be divided into two types. Kaun kaun se? Surface water and ground water. A large amount of rain water flows into ponds, lakes and rivers. Ab jab barish hoti hai, to ye barish ka pani kahan kahan jaake milta hai? Ponds mein, lakes mein aur rivers mein. This is known as surface water. Isse kaha jata hai surface water. The rain water that seeps into the earth is called अंडरग्राउंड वाटर और ग्राउंड वाटर. और जो पानी बारिश के बाद अर्थ के अंदर चला जाता है, सीप कर जाता है, उसे कहा जाता है अंडरग्राउंड वाटर या ग्राउंड वाटर. इट कैन बी टेकन आउट बाय डिगिंग ओपन वेल्स, ट्यूब वेल्स एंड हैंड पंप्स. इनके द्वारा वो जो पानी अर्थ के अंदर सीप कर जाता है उसको बाहर निकाला जा सकता है. इंटरप्रिटेशन. रिवर्स, पॉन्ड्स, लेक्स एंड स्ट्रीम्स फॉर्म sources of surface water. Surface water ke sources kya kya hain? Rivers, ponds, lakes and streams. Now the sources of irrigation in India. Irrigation ke kya kya sources hain?
एग्रीकल्चर इज़ वन ऑफ द मेजर ऑक्यूपेशन इन आर कंट्री. हमारे कंट्री का जो मेजर ऑक्यूपेशन है वो है एग्रीकल्चर. वाटर इज़ एसेंशियल फॉर ग्रोइंग क्रॉप्स. और क्रॉप्स उगाने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? पानी की ज़रूरत होती है. द प्रोसेस ऑफ प्रोवाइडिंग वाटर टू द फील्ड्स इज टर्म्ड एज इरीगेशन. और जो प्रोसेस होता है वाटर प्रोवाइड करने, फील्ड्स में जो वाटर भेजने का जो प्रोसेस होता है उसे कहा जाता है इरीगेशन. In India, agriculture is primarily dependent on monsoons. India में agriculture जो है primarily वो किस पे dependent होता है? Monsoons पे. Let us learn about some other means of irrigation. और अब हम पढ़ेंगे कुछ और means of irrigation के बारे में. Wells and tube wells. In villages, people dig wells to draw underground water to the surface. गांव में क्या होते हैं, आपने देखे होंगे कुएं होते हैं. वो कुएं क्यों बनाए जाते हैं, क्यों डिग किए जाते हैं? जिससे कि अंडरग्राउंड वाटर को सरफेस पे लाया जा सके. व्हेन द अंडरग्राउंड वाटर इज वेरी डीप, होल्स आर बोर्ड विद द हेल्प ऑफ ड्रिलिंग मशीन्स. और जहाँ कहीं भी अंडरग्राउंड वाटर बहुत गहराई में होता है तो वहाँ क्या किया जाता है, होल्स बोरिंग की जाती है. जिससे किसके हेल्प से? ड्रिलिंग मशीन के हेल्प से, उस पानी को ऊपर लाने के लिए. पाइप्स आर पुट इन टू दीज बोर्स. अब इस बोर्स में क्या डाले जाते हैं? पाइप्स डाले जाते हैं टू ब्रिंग वाटर अप विद द हेल्प ऑफ एन इलेक्ट्रिक पंप. सच वेल्स आर कॉल्ड ट्यूब वेल्स. इसे कहा जाता है ट्यूब वेल्स. ट्यूब वेल्स आर वाइडली यूज्ड इन द स्टेट्स ऑफ. कौन कौन से स्टेट्स में ट्यूब वेल्स का बहुत यूज होता है? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश एंड गुजरात फॉर इरीगेशन. देखिए, यह है वेल, कुआं, एंड दिस इज ट्यूब वेल जो ड्रिल करके, बोरिंग करके पाइप नीचे डाला जाता है अंडरग्राउंड वाटर को ऊपर लाने के लिए. नेक्स्ट इज द कनाल्स. चैनल्स डग इन द ग्राउंड टू सप्लाई वाटर फ्रॉम द रिवर्स टू द फील्ड्स आर नोन एज कनाल्स. अब जो चैनल्स खोदे जाते हैं ग्राउंड में क्या करने के लिए? वाटर सप्लाई करने के लिए. कहाँ से? रिवर्स से टू द फील्ड्स. रिवर्स से फील्ड तक जब पानी का सप्लाई करने के लिए चैनल्स खोदे जाते हैं उसे कहा जाता है कनाल्स. अ कनाल इज अ डीप लॉन्ग वाइड मैन मेड चैनल. नॉर्दर्न इंडिया हैज अ वेरी गुड नेटवर्क ऑफ कनाल्स. नॉर्दर्न इंडिया में एक बहुत अच्छा नेटवर्क है कनाल्स का. द सोर्सेज ऑफ इरीगेशन इन पंजाब, बिहार, उत्तर प्रदेश एंड वेस्ट बंगाल आर कनाल्स. इन सब जगहों पे जो सोर्स ऑफ इरीगेशन है वो है कनाल्स. एज दे हैव मैनी बिग रिवर्स. क्योंकि इन स्टेट्स में बहुत बड़े बड़े रिवर्स हैं. सम ऑफ द मेन कनाल्स ऑफ आर कंट्री आर लिस्टेड बिलो. अब कुछ कनाल्स जो हमारे कंट्री में मेन कनाल्स हैं वो कौन से हैं? इंदिरा गांधी कनाल, आगरा कनाल, सिरहिंद कनाल. द इंटरप्रिटेशन, द इंदिरा गांधी कनाल इज द लॉन्गेस्ट कनाल इन इंडिया. इंडिया का सबसे लंबा कनाल कौन सा है? द इंदिरा गांधी कनाल. इट इज ऑलमोस्ट 650 किलोमीटर लॉन्ग. नेक्स्ट आर द टैंक्स. आर्टिफिशियल रिजर्वॉयर्स टू स्टोर रेन वाटर आर नोन एज टैंक्स. टैंक्स क्या होते हैं? वो आर्टिफिशियल रिजर्वॉयर्स होते हैं जहाँ पे रेन वाटर को स्टोर किया जाता है. इन द पेनिनसुला प्लेट्यू इट इज़ डिफिकल्ट टू डिग द ग्राउंड बिकॉज द सर्फेस इज क्वाइट रॉकी. अब पेनिनसुला प्लेट्यूज में क्या होता है? जो सर्फेस होता है वो बहुत रॉकी होता है, रॉक्स होते हैं उसमें, तो उसको डिग करना, अंडरग्राउंड वाटर को बाहर लाने के लिए डिग करना बहुत मुश्किल होता है. देयरफॉर पीपल कलेक्ट वाटर इन टैंक्स एंड पॉन्ड्स ड्यूरिंग द रेनी सीजन. तो यहाँ के लोग क्या करते हैं? रेनी सीजन में टैंक्स में या पॉन्ड्स में पानी इकट्ठा करते हैं रेन वाटर को. द कलेक्टेड वाटर देन यूज्ड फॉर इरीगेशन. टैंक्स आर कॉमनली यूज्ड इन तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना एंड कर्नाटका. In towns and cities, water is supplied to houses through taps and pipelines. अब towns और cities में water supply कैसे किया जाता है? या तो taps के through, जो pipelines से आता है पानी, और taps के through houses में जाता है. In villages, people get water from a well or a tank. गांव में लोगों को पानी कहाँ से मिलता है? या तो टैंक से मिलता है या कुएं से मिलता है. See, village people get water from a well. Dams.
A dam is a barrier that is built across a river in order to stop the water from flowing. अब डैम क्या है? डैम एक बैरियर है जो कि बनाया जाता है एक रिवर पे बनाया जाता है जिससे कि उसके फ्लो को रोका जा सके. इट हेल्प्स टू कंट्रोल फ्लड्स एज दे हैव गेट्स विच कैन बी ओपन्ड और क्लोज्ड. अब ये फ्लड्स को भी बचाने, फ्लड से बचाने में भी, कंट्रोल करने में फ्लड्स को मदद करता है, बाढ़ को कंट्रोल करने में मदद करता है, क्योंकि इनमें गेट्स बने हुए होते हैं जिनको कि बीच बीच में खोला भी जा सकता है, बंद भी किया जा सकता है जब भी रिक्वायरमेंट होती है. द वाटर स्टॉप्ड बाय द डैम फॉर्म्स अ लेक एंड वाटर फ्रॉम दिस मैन मेड लेक इज सप्लाइड टू फील्ड्स वाया कैनाल्स. अब ये जो वाटर रोका जाता है डैम्स बनाने के बाद, तो ये क्या फॉर्म करते हैं? लेक फॉर्म कर लेते हैं और इसी लेक से, जो मैन मेड लेक होता है, इससे पानी सप्लाई किया जाता है फील्ड्स में वाया कनाल्स. डैम्स आर कॉल्ड मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स बिकॉज ऑफ देयर डिफरेंट यूज. अब डैम्स को मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके बहुत अलग अलग तरह के यूज हैं. वाटर इज स्टोर्ड इन एन आर्टिफिशियल लेक बिहाइंड द डैम कॉल्ड रिजर्वॉयर. डैम के पीछे पानी स्टोर किया जाता है एक आर्टिफिशियल लेक में जिसे कहा जाता है रिजर्वॉयर. वाटर फॉलिंग फ्रॉम ग्रेट हाइट्स ऑफ अ डैम इज यूज टू प्रोड्यूस हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी. और जब ये पानी बहुत ऊंचाई से डैम्स में नीचे गिरता है तो इसे यूज किया जाता है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए. आवर कंट्री हैज बिल्ट मेनी डैम्स सिंस वी गॉट इंडिपेंडेंस. हमारे इंडिपेंडेंस के बाद से बहुत सारे डैम्स बनने हैं. पंडित जवाहरलाल नेहरू कॉल दीज डैम्स द टेम्पल्स ऑफ मॉडर्न इंडिया. और इन डैम्स को पंडित जवाहरलाल नेहरू क्या कहते थे? टेम्पल्स ऑफ मॉडर्न इंडिया. मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट. डैम्स सर्व मल्टीपर्पज बियॉन्ड वाटर स्टोरेज. वाटर स्टोरेज के साथ ये मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स में काम आते हैं. दे जनरेट इलेक्ट्रिसिटी बाय हार्नेसिंग वाटर फॉलिंग फ्रॉम अ हाइट. हाइट से जब पानी गिरता है तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी वहाँ पे बनाई जाती है. देन कंट्रोल फ्लड्स. ये डैम्स फ्लड्स कंट्रोल करने में भी मदद करते हैं. एंड प्रोवाइड अ हैबिटेट फॉर फिश ब्रीडिंग. व्हेन अ डैम इज डिजाइन टू फुलफिल सेवरल ऑफ दीज फंक्शंस इट इज नोन एज मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स. जब वो इतने सारी चीज़ों को करता है डैम, तो इसे कहा जाता है मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट. सम ऑफ द मेजर डैम्स इन इंडिया आर एग्जाम्पल्स ऑफ सच प्रोजेक्ट्स. अब इंडिया के कुछ मेजर डैम्स के बारे में पढ़ते हैं. ऑन दिस साइड नेम ऑफ द डैम्स आर देयर. डैम्स के नाम हैं. फिर किस रिवर पर बना है ये डैम, इसके फंक्शंस क्या क्या हैं और एरियाज कौन से कवर करता है ये. द भाखड़ा नांगल डैम. इट्स ऑन सतलज रिवर. फंक्शंस इरीगेशन एंड इलेक्ट्रिसिटी. देन एरियाज आर हिमाचल प्रदेश एंड पंजाब. द दामोदर वैली प्रोजेक्ट. फर्स्ट मल्टीपर्पज रिवर वैली प्रोजेक्ट ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया. इट्स ऑन दामोदर रिवर. देन फंक्शंस इरीगेशन एंड इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन. एंड द एरियाज वेस्ट बंगाल एंड झारखंड. देन द फरक्का बराज. It's on river Ganga. Function is irrigation. Then areas are West Bengal and Bangladesh. The Sardar Sarovar Dam, Narmada, on Narmada River. Irrigation and electricity are the functions. And the areas are Madhya Pradesh and Gujarat. The Hirakud Dam, the longest dam in India. Sabse lamba dam hai Hirakud Dam. It's on river Mahanadi. And the functions are hydroelectricity generation and irrigation. Then the areas are Odisha. The Nagarjun Sagar Dam. It's on river Krishna. Functions are irrigation and area Telangana. The Idukki Dam. It's on river Periyar. Then the functions are electricity generation and water for irrigation, and the area is Kerala. Fine children, so these are few main dams in India. So children, now let's do the spot inspect. The Nagarjun Sagar Dam is built on which river? अभी हमने डैम्स के बारे में पढ़े और पढ़ा कौन कौन से रिवर्स पे हैं वो.
Nagarjuna Sagar Dam is built on River Krishna. Okay? What did Pandit Jawaharlal Nehru call these dams? Jawaharlal Nehru ji ne in dams ko kya naam diya tha? Temples of modern India. So we write down here, temples of modern India. Name the main canals of our country. The main canals, there are three main canals of our country. The Indira Gandhi Canal, first is Indira Gandhi Canal. Okay, the next one is Agra Canal. And the third one is Sirhind Canal. Fine? Define the term irrigation. Irrigation kise kaha jata hai? So, the process of providing water to the fields is known as irrigation. Jab fields ko water provide karwaya jata hai, to use kaha jata hai irrigation. Next is conservation of water. There is an acute shortage of water in many parts of India. India ke bahut sare parts mein water ki bahut kami hai, pani ki kami hai. The situation is worsened by the dumping of waste from industries and sewage from big cities that harm marine life. Ab ye situation aur kharab hoti ja rahi hai kyunki jo waste dump kiya ja raha hai industries se, jo sewage nikalta hai wo big cities se, ye sara ja ke pani mein milta hai and wo marine life ko harm karta hai. Each one of us should make an effort to conserve water. हम सभी को एक साथ मिलजुल कर एफर्ट्स करने चाहिए इस पानी को सेव करने के लिए. सम ऑफ द वेज वाटर कैन बी कंजर्व्ड इन आवर होम्स. हम घरों में कैसे कंजर्व कर सकते हैं वाटर? डू नॉट लीव द टैप्स ओपन व्हेन नॉट इन यूज. ओके, टैप्स को खुला मत छोड़िए जब कभी, अगर वो यूज में नहीं है, अगर आप यूज नहीं कर रहे हैं उसको, तो नलों को खुला मत छोड़िए. Then use a bucket to take a bath instead of taking a shower. अगर आप shower का use करते हैं तो shower से बहुत ज़्यादा पानी waste होता है, इससे अच्छा है bucket में पानी भरिए और उससे नहाइए. Store rain water for future use. Rain water को preserve कीजिए. Throw toilet paper into the dustbin rather than flushing it down. जो toilet papers होते हैं उसको flush नहीं करना चाहिए, उसको dustbin में डालिए. Now, rainwater harvesting is a simple way in which one can collect rainwater for future usage. Okay, rainwater harvesting, this is the way the rainwater harvesting is done. Now, fix the leak in pipes in the kitchen, bathroom or any other place at home. Agar kahi bhi pipeline mein leakage hai, ya to kitchen mein, bathroom mein, ya kahi bhi aur jagah ghar mein, to us leakage ko ठीक करवाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो वहाँ से पानी निकलता रहता है और वेस्ट होता है. फैक्ट्रीज मस्ट ट्रीट द पॉल्यूटेड वाटर टू रिमूव पॉल्यूटेंट्स बिफोर रिलीजिंग इट इनटू वाटर बॉडी. फैक्ट्रीज से जो वाटर, जो पॉल्यूशन पॉल्यूटेंट वाला वाटर निकलता है, उससे पहले पॉल्यूटेंट्स हटा देने चाहिए, उसके बाद उसे किसी वाटर बॉडी में मिक्स होने देना चाहिए. दिस कैन हेल्प रिड्यूस इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन. इससे इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन कम होगा. Nowadays, sprinklers and drip irrigation have also been adopted by some Indian farmers to reduce the wastage of water. आजकल Indian farmers भी sprinklers और drip irrigation का use कर रहे हैं जिससे कि water waste कम से कम हो. Strict laws should be passed by the government to keep water safe from polluters. और government को एक strict law pass करना चाहिए जिससे कि ये water pollution ना करे कोई भी. Now, AI fact. AI-powered water quality monitoring and control systems are able to quickly and accurately detect contaminations in water and take corrective action to ensure water safety. Ab AI-powered water quality monitoring control system jo hai, artificial intelligence dwara jo ye control system hai, isse kya hoga? डिटेक्ट किया जा सकेगा कंटैमिनेशन वाटर का कितना है, एक्यूरेट कंटैमिनेशन पता चलेगा और उसको करेक्शन करने के लिए, करेक्टिव एक्शन लिया जा सकता है उस पानी को साफ करने के लिए.
Now the catalogue here, children. Barrier. Barrier means a wall or fence. Barrier का मतलब होता है या तो एक wall या कोई fence. Fresh water. Water that is not salty. जो खारा नहीं है, जो नमकीन नहीं है पानी, उसे कहा जाता है fresh water. Irrigation. A process of supplying water to farms through canals, rivers, dams, etc. Hydroelectricity. The electricity generated from the फोर्स ऑफ वाटर, पानी के फोर्स से जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है उसे कहा जाता है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी. सीवेज, वेस्ट सब्सटेंस स्पेशली वेस्ट फ्रॉम पीपल्स बॉडीज रिमूव्ड फ्रॉम हाउसेस एंड अदर बिल्डिंग्स बाय अ सिस्टम ऑफ लार्ज अंडरग्राउंड पाइप्स. नाउ अ लुक ओवर चिल्ड्रन, चैप्टर में हमने अभी क्या पढ़ा, जस्ट गो थ्रू इट वंस अगेन. Rain water is the main source of fresh water. Wells, tubewells, tanks, canals and dams are used to provide water for irrigation. Dams are built across rivers. Dams help to generate hydroelectricity. Water is a valuable resource. Therefore, we should not waste it and make efforts to conserve it. पानी एक बहुत ही वैल्यूएबल रिसोर्स है हमारे लिए. नाउ द एस्टिमेशन कॉर्नर चिल्ड्रन, चूज द करेक्ट ऑप्शन. विच ऑफ दीज इज अ मैन मेड थिंग, कौन सा मैन मेड है? वेल, पॉन्ड, कनाल, ऑल ऑफ दीज, ये सभी मैन मेड है. सो टेक ऑल ऑफ दीज. अ डैश इज अ बैरियर दैट इज बिल्ट अक्रॉस अ रिवर. रिवर पे क्या बैरियर बनाया जाता है, उसे क्या कहते हैं? Canal, tank, reservoir, dam. Dam is a barrier that is built across the river. The Farakka barrage is constructed on river. कौन से river पे Farakka barrage बनाया गया है? Narmada, Ganga, Yamuna, Satluj. It's on river Ganga. So take option B here, Ganga. Now let's do the fill-ups, children. The Damodar Valley project provides water to dash and dash. कौन कौन सी जगह पे दामोदर वैली प्रोजेक्ट से पानी प्रोवाइड कराया जाता है? It's West Bengal and Jharkhand. So write down West Bengal and Jharkhand. Fine. Earth is also known as the अर्थ का एक और नाम क्या है? इट्स ऑल्सो नोन एज द ब्लू प्लैनेट. ब्लू प्लैनेट बिकॉज ऑन दिस प्लैनेट ओनली द वाटर इज अवेलेबल. एग्रीकल्चर इज प्राइमरीली डिपेंडेंट ऑन, किस पे डिपेंडेंट है एग्रीकल्चर? इट्स डिपेंडेंट ऑन मॉनसूनस. मॉनसूनस. डैश इज द वाटर फाउंड अंडर द सर्फेस ऑफ द अर्थ. अर्थ के सरफेस में जो वाटर पाया जाता है उसको क्या कहते हैं? इट्स द ग्राउंड वाटर. सो वी राइट डाउन हियर ग्राउंड वाटर. देयर इज अ डैश ऑफ वाटर इन मेनी पार्ट्स ऑफ इंडिया. इंडिया के बहुत सारे पार्ट्स में पानी की क्या है? कमी है. सो व्हाट इज इट कॉल्ड? इट्स कॉल्ड द स्केर्सिटी ऑफ वाटर. देयर इज अ स्केर्सिटी of water. Now state whether the following statements are true or false. Drip irrigation helps in increasing the wastage of water. Kya drip irrigation se water ka wastage badhta hai? No, this is false. Sea water is fit for consumption. Peene ke liye acha hai sea water? Consume karne ke liye? No, it's false because it's salty. We cannot drink it. Buckingham Canal is in India. False. In villages, people get water from a well or a tank. Yes, this is true. Water constitutes 2/3 of the earth's surface. Yes, this is also true. So we write down T here. Okay, now. Answer the following questions. कुछ questions दिए हैं, अभी हमने chapter पढ़ा है तो उसके आधार पर जो हमें समझ में आया है, whatever we have come to know, whatever we have learned, we'll answer to these questions.
Why is it important to conserve water? Pani ko bachana kyun zaruri hai? It's important to conserve water because water is used in many ways. It's used for cooking, it's used for bathing, it's used for drinking, it's used for agriculture, for irrigation also water is very necessary. So that's why it is important to conserve water. What do you understand by multi-purpose projects? Multi-purpose project is that project in which a project like the dam, like a dam, what does it do? Ek dam multi-purpose project kaise hota hai? It helps in stopping the water, the flow of water, the heavy flow of water. Then it acts as a barrier. Then it is used for making hydroelectricity. Okay, the hydroelectricity is made from it. And the water supply is being given through canals to various parts for irrigation. So this is known as multi-purpose project. One project doing so many things. Name and briefly describe the chief sources of irrigation in India. India mein irrigation ke liye jo main sources hain, wo kya kya hain? They are the rivers, the canals, the wells and tanks. Okay, fine. Now what are canals? Canals kya hote hain? Abhi humne is chapter mein padha. Just go through that and write down the answer. Name the places where tanks are commonly used. Kaun kaun si jagah aisi India mein jahan pe tanks ka commonly use hota hai? They are Tamil Nadu. Fine. Tamil Nadu, then Karnataka. Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, and some parts of Rajasthan. Fine children, these are the places where the tanks are commonly used. So I hope you have understood this lesson very well, and thanks for watching this video. We'll meet again with some new video, some new topic, more interesting. So till then, keep happy, stay blessed and keep learning too. Okay, bye-bye.